الرحمن علم القرآن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي فالحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد ابھی ہم پھر دوبارہ پانچویں حصے میں ہی ہیں جس میں آخرت کا ذکر ہو رہا ہے اس میں یوم قیامت کا ذکر ہے اس کے بعد دوزخ کا ذکر ہے اس کے بعد جنت کا بھی ذکر ہے اب یہاں پر بات ہو رہی ہے مزید قیامت کے بارے میں ان کانت الا صیحتا واحدۃ بس ایک ہی اونچی چیخ کی آواز ہوگی فاذا هم جميع لدينا محضرون تو ایک دم سے تمام کے تمام ہمارے سامنے کھڑے ہوں گے یہ بات دوبارہ کی جا رہی ہے پہلے صورت میں آ چکا ہے وہ ان کل لما جميع لدينا محضرون وہ آیت پہلے آ چکی ہے اس آیت میں کیا بات کی جا رہی تھی کہ جس طرح پرانی قوموں کو لایا جائے گا تمہیں بھی لایا جائے گا اب اس بات کو دہرایا جا رہا ہے کہ تمام کے تمام اللہ تعالیٰ کے سامنے ایک دم سے ایک ہی چیخ کے بعد لائے جائیں گے تو اب دو اونچی آوازوں کی بات کی گئی ہے ایک اونچی آواز وہ تھی جس سے قوم برباد ہو جاتی ہے دوسری اونچی آواز یہ سور کی طرف اشارہ ہے دوسری دفعہ جب سور پھونکی جائے گی تو سارے جمع ہو جائیں گے اللہ تعالیٰ کی طرف فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا پھر اس دن کسی نفس کے ساتھ کسی انسان کے ساتھ کسی شخص کے ساتھ کسی قسم کا ظلم نہیں کیا جائے گا وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ اور تمہیں سوائے اس کے جو تم نے خود کیا ہے اس کے علاوہ تمہیں کسی چیز کی کوئی جزا نہیں ملنی فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا کے معنی اور بھی ہیں کہ کسی انسان پر ظلم اس دن نہیں ہوگا کے معنی یہ بھی ہیں کہ آپ سے ظلم نہیں ہوگا اور یہ بھی ہیں کہ اب تم کسی اور پر ظلم نہیں ڈھا سکتے پہلے کہا تھا نا کہ انبیاء کو وہ کہتے تھے کہ تم منحوس ہو ہم تمہیں ٹارچر کریں گے تمہیں مار دیں گے اس مومن کے ساتھ کیا کیا اس کا ظلم ہی تو کیا تھا اب تمہارے ظلم کرنے کے دروازے بند اب کسی پر ظلم نہیں ہو سکتا اور نہ کسی اور کے ساتھ ہوگا تمہارے ساتھ بھی نہیں ہوگا اور اب تمہارا حساب لیا جائے گا اور تمہیں صرف اسی چیز کی جزا ملے گی جو تم خود کرتے رہے ہو وہ کل شیء احصیناہ فی امام مبین تو یہ پہلے جب بات کی تھی نا کہ ہم نے تمام چیزیں ریکارڈ کی ہوئی ہیں ایک واضح کتاب میں جو تمہارے سامنے کھولی جائے گی امام مبین اب اس بات کی وضاحت ہو رہی ہے اس کتاب کا فائدہ کیا ہوگا اس کتاب سے نکالا جائے گا تم نے کیا گیا تھا کیا کیا حرکت کی تھی اور یہاں عمل کی بات کی جا رہی ہے عمل سے مراد ہے وہ باتیں جو تم نے نیت کے ساتھ کی تھیں یعنی نیت اور کام دونوں مل کر عمل بنتا ہے اگر نیت کے بغیر کوئی کام ہو تو اس کو فعل بھی کہہ دیتے ہیں جیسے اگر آپ چل رہے ہیں تو ایک پاؤں اٹھائیں اگلا پاؤں اٹھائیں یہ فعل ہے آپ سوچ کے تھوڑی نیت کر کے تھوڑی اگلا پاؤں اٹھاتے ہیں وہ چل رہے ہیں لیکن اگر آپ مسجد کے دروازے کی طرف آ رہے ہیں تو یہ دروازے کی طرف چلنا یہ عمل ہے میرا ابھی سانس لینا فعل ہے میں سوچ نہیں رہا سانس آ رہی ہے میں لے رہا ہوں ایک عمل تو چل رہا ایک کام تو ہو رہا ہے لیکن اس کو فعل کہیں گے لیکن ابھی جو میں بول رہا ہوں کیونکہ میں سوچ سمجھ کے بول رہا ہوں اس کو کیا کہیں گے عمل قرآن میں کیا ہے دو طرح کے کام کا ذکر ہے ایک فعل ہے اور ایک عمل ہے رائٹ فعل کے بارے میں کیا کہا ہے مزے کی چیز کیا ہے فرشتوں نے کیا کرنا ہے یعلمون ما تفعلون فرشتوں کو پتا ہے تم کیا فعل کر رہے ہو اور اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے تمہیں جزا دی جائے گی فعل کی نہیں کس کی دی جائے گی عمل کی دی جائے گی کیا فرق ہے فرشتے کو میری نیت نہیں پتا
फरिश्ते को सिर्फ मेरे अमाल पता है जो जाहिर है, जो जाहिर अमाल होते हैं उसको फेल कहते हैं। अब मैंने 10 दिया, फरिश्ता लिखना उसने 10 दिया, आपने बैठ के 10 सुना, उसने लिख दिया, उसने बैठ के 10 सुना, मैंने नमाज पढ़ी, आपने नमाज पढ़ी, हम सबके फरिश्तों ने लिख दिया, उसने नमाज पढ़ी, अल्लाह ताला के पास जाएंगे तो उस फेल के साथ एक नीयत भी थी, ध्यान से नमाज पढ़ी, दिखावे के लिए नमाज पढ़ी, किसी के जोर में आके नमाज पढ़ी। अब वहां वो फेल तो लिखा हुआ है क्योंकि फरिश्ते ने तो सारे अफाल लिख दिए, लेकिन उस फेल की हैसियत क्या थी? उसकी हैसियत तो सिर्फ उस वक्त होगी जब उसका असल अमल सामने आएगा, यानी उस फेल का कोई वजन खुद बहसियत ही खुद नहीं है, जब वो अमल के तौर पर होगा तब उसका कुछ वजन है। इसीलिए कहा गया है वह कदिमना इला मा अमिलु मिन अमलिन फजअलनाहु हबाअ मंसूरा, हम आएंगे, अल्लाह ताला कहते हैं हम उसके तमाम अमाल नामे जो पूरी उसकी लिस्ट होगी अमाल की उसकी तरफ आएंगे और उसको धुआं बनाकर छोड़ देंगे, हबा मंसूरा, स्कैटर्ड डस्ट, यू नो क्यों? क्योंकि वो अफाल तो थे लेकिन उनकी नीयत खराब थी, उनकी कोई हैसियत नहीं थी। इंसान उन अमाल को देखेगा, सोचेगा चलो काफ़ी काफ़ी कलेक्शन हो गई है, ये तो सारे के मैंने 6 हज किए थे, 6 के 6 लिखे हुए यहाँ पे, दिस लुक्स गुड, आगे पहुँचे वो तमाम धुआं बन के गायब, क्योंकि उसकी नीयत भी सामने रिकॉर्ड हो रही थी, वो तो अल्लाह ताला के हाथ में है। तो यहाँ पर इसीलिए बाय द वे कहा गया है कि रामन कातिबीन, वो तो इज्जत के साथ आपके अफ़ाल लिख देते हैं, लेकिन उन अफ़ाल की इज्जत करनी चाहिए थी या नहीं, अल्लाह के हाथ में है, वो उसको पता है। वमा तुजज़ौना वला तुजज़ौना इल्ला मा कुंतुम तअमलून इन्ना असहाबल जन्नति अल्यौम फी शुगुलिन फाकिहून, जन्नत के लोग उस दिन, जन्नत के साहिब, साहिब कहते हैं अरबी में, असल में अगर दो लोगों की दोस्ती हो ना तो उसको सदीक भी कहते हैं, रफीक भी कहते हैं, साहिब भी कहते हैं, मुख्तलिफ अल्फाज हैं, हर लफ्ज़ का अपना एक रंग है अरबी में। खलील कहते हैं ऐसे दोस्त को जिसके साथ आप दिली बात कर सकें, सदीक कहते हैं ऐसा दोस्त जिससे आप कोई बात छुपाते ही नहीं, सच सच बात उससे कह देते हैं, होता ना कुछ लोगों से आप फॉर्मेलिटी होती है उसको पूरी बात आप खोल के नहीं कहते, कोई ऐसा दोस्त जिससे कोई बात नहीं छुपती आप उससे खुलकर कह देते हैं, वो आपसे खुलकर कह देता है, ये आपका सदीक है। हमीम ऐसा दोस्त होता है जिसके अरबी में जिससे हिम्मा से निकला है, हिम्मा कहते हैं इसमें बुखार को, ऐसा दोस्त जो वो ना हो ना तो एक तड़प सी होती है इंसान में उससे मिलने की, वो बहुत याद आता है, उसको हमीम कहा जाता है। रफीक रिफ्क से निकला है, रफीक रिफ्क के माने होते हैं नरमी, जैसे तकिया जो है वो मिरफक है, ऐसा दोस्त जिसकी कंपनी में आपको एक कंफर्ट सी महसूस हो, आपको एक आराम आए उसकी बात सुनकर उसकी कंपनी में, इसको रफीक कहा जाता है। फिर यहाँ पर लफ्ज़ क्या आया है, साहिब, इन्ना असहाबल जन्ना, साहिब ऐसे शख्स को कहते हैं जिसकी आपके साथ हर तरह से बनती है, उसकी पर्सनैलिटी आपके साथ कनेक्ट होती है, उसके मजाक आपको पसंद है, आपके मजाक उसको पसंद है, आप एक तरह की आपकी पर्सनैलिटी है, आप एक दूसरे के साथ सिंक्रनाइज हैं, उसको साहिब कहते हैं। हमें जब असहाबुल जन्ना कहा है ना तो इसमें बहुत खूबसूरत अंदाज ये है कि हम जन्नत के लिए अच्छे फिट हैं, जन्नत हमारे लिए अच्छा फिट है, एक दूसरे से इनकी मुमासलत है, इन दोनों की आपस में उनका आपस में तनासुब है, इसीलिए असहाबुल जन्ना और असहाबुल नार, जो लोग जन्नत के लिए मौजूद हैं, जो जन्नत के लिए मुनासिब है वो असहाबुल जन्ना है, दूसरी तरफ है असहाब अन्नार। साहिब ऑल्सो उसको मजीद इसके मायने में ये है जो आपके साथ बहुत लंबा अरसा गुजारे वो आपका साहिब बन जाता है। और इस ये कहने से यहाँ क्या किस बात की तरफ इशारा है कि आपने जन्नत में बहुत अरसा गुजारना है, असहाबुल जन्नती, इस यही लफ्ज़ नबी के लिए इस्तेमाल हुआ है अलैहिस्सलाम अपनी कौम की निस्बत से, वमा साहिबुकुम बिमजनून, आपके साहिब पागल नहीं है। क्यों कहा गया है वहाँ पर, क्योंकि ये तुम्हारी कौम का सबसे अच्छा हिस्सा है, तुम्हारे लिए इससे ज़्यादा मौजू मुनासिब इंसान कौन होगा, और इस इंसान ने पूरी ज़िंदगी तुम्हारे साथ गुजारी है, इसको तुम अच्छी तरह जानते हो, साहिब है तुम्हारे, तुम्हारी सोहबत में गुजर, सोहबत का वही लफ्ज़ है ना, किसी के साथ वक्त गुजारना, इसी से निकला है। तो यहाँ पर कहा है इन्ना असहाबल जन्ना, उस बाग के लोग, अब बाग का जिक्र पहले दुनिया के कॉन्टेक्स्ट में आ चुका है, जन्नात मिन नखीलिन व अनाबिन व फज्जरना फीहा मिनल उयून लियाकुलू मिन समरिही व मा अमिलतहु अयदीहिम, आयत आ चुकी हैं। अब यहाँ अगली जन्नत का जिक्र हो रहा है, वो ये तो सिर्फ प्रीव्यू था, अब वो मेन इवेंट है। फी शुगुलिन फाकिहून, पहली बात जन्नत की यहाँ पर वो शुगुल में होंगे, शुगुल का मतलब होता है अरबी में कि आप बड़े मसरूफ़ होंगे, जन्नत में आप बड़े मसरूफ़ हैं, लेकिन यहाँ वाला मसरूफ़ नहीं,
वहाँ दावतें हैं, गपशप हो रही है, लगे हुए हैं, कभी बोर नहीं बैठे। कभी कभी लोगों को सवाल आता है, बच्चों को खास आता है सवाल कि जन्नत में बोरियत नहीं हो जाएगी कुछ उससे बाद? खाना है तो खुद आ रहा है, सोफे पे बैठे हुए हैं, ठंडी हवा चल रही है, अब क्या करें? कुरान ने इस बात का भी जवाब दिया है, वहाँ पर शुगल है, एक नहीं कई हैं, शुगल जमा भी हो सकती है, लाइक अशगाल। मकसद ये है कि एक दावत है वहाँ पर, उसका अपना मज़ा है, उसके बाद एक और गेम चल रही है, उसके बाद एक और पार्टी चल रही है, उसके बाद एक और किसी से मुलाकात है, फिर और किसी चीज़ की ज़्यारत है, हमेशा कोई ना कोई काम हो रहा है। और ये भी होता है ना, आप अगर हर हफ्ते यहाँ इस दुनिया में हर हफ्ते आप दावत पे जा रहे हैं, अगर ऐसा भी हो, इंसान तंग आ जाता है यार दावत से, फिर दावत वही बिरयानी, वही कबाब खा के इंसान बोरियत होती है कि नहीं? लोग पहली दफा किसी वेकेशन पे जाते हैं, बड़े एक्साइटेड होते हैं, अगर वो जाते रहे तो क्या होता है? नहीं, अब वहां नहीं जाना। अब जो लोग जाते हैं ना, कोई कभी हवाई जा रहा है, कोई फ्लोरिडा जा रहा है, कोई न्यूयॉर्क, नहीं अब न्यूयॉर्क जाना, वो नहीं, वो बहुत हो गया, होता है कि नहीं? कुरान ने इसका क्या जवाब दिया है? जन्नत के बारे में कहा है, माँ की सीना फी ही अबदन। मुख्त के मायने अरबी में होते हैं किसी ऐसी चीज़ का इंतज़ार जिसके इंतज़ार में आप काफ़ी अरसे से बैठे रहे हैं और आपको पता नहीं कैसी होगी, यानी एक एंटिसिपेशन होती है ना, जैसे कोई फाइनल्स मैच हो रहा है, वो शुरू होने से पहले जो धक-धक हो रही होती है ना दिल में कि क्या होगा, पहली पहली गेंद में आउट ना हो जाना भाई, बस बाकी खैर है, राइट? दिस इज माँ की सीन, मुख्त, वो कहाफ में उसका जिक्र है। यहां पर उससे अगली बात कर दी कि आप इंतजार में होंगे और फिर एक बड़ी मजे की एक्टिविटी होगी, उसके बाद आप दोबारा इंतजार में होंगे, फिर अगली मजे की एक्टिविटी, और उसका सबका खुलासा क्या है? फाकिहून। फाकिह अरबी में असल में इससे फाकिहा निकला है, फल, जो मीठा फल होता है ना, या जो फल बिल्कुल यानी परफेक्ट हो, पूरी तरह पक्का हो और वो टेस्ट में भी बहुत ज्यादा अच्छा हो, जिसको चबाते के साथ ही, मुंह में डालते के साथ ही आपके मुंह पे मुस्कुराहट आ जाती है, आप अपने आप को जितना भी गुस्सा कर लें वो एक बाइट लेने के बाद आपके मुंह पे मुस्कुराहट आ जाती है, इसको कहते हैं फाकिहा। समर तो फल का नाम है, फाकिहा ऐसे फल का नाम है जिसको खा के मुस्कुराहट आए, इसी से खुशी और मुस्कुराहट का लफ्ज निकला है फाकिहून। जैसे कोई बहुत ही मजे की चीज खाई हो ना, जो आपकी शक्ल बनती है वो शक्ल हमेशा के लिए, हर एक्टिविटी में मजा आ गया यार, फी शुगुल इन اصحاب الجنه اليوم في شغل فاكهون هم وازواجهم في ظلال في ظلال वो और उनकी बीवियां, في ظلال على الارائك متكئون वो और उनकी बीवियां छांव में सोफों पर टेक लगाए बैठे होंगे, هم وازواجهم في ظلال على الارائك متكئون بارك الله لي ولكم في القران الحكيم ونفعني واياكم بالايات والذكر الحكيم الرحمن علم القران الرحمن علم القران الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين ثم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أمين يا رب العالمين ثم أما بعد قرآن میں جنت کے بارے میں کئی نعمتوں کا ذکر ہے اور ان میں سے ایک نعمت جس کا سوال ہے کہ مردوں کے بارے میں تو کہا ہے کہ ان کو بڑی خوبصورت بیویاں ملیں گی तो वो औरतों का क्या बनेगा? इसमें कुछ बातें बुनियादी समझने की ज़रूरत है। पहली बात, अला यालमु मन खलक, क्या अल्लाह को नहीं मालूम उसने किसे बनाया है? अल्लाह को अच्छी तरह मालूम है उसने मर्द में क्या डाला है, अल्लाह को अच्छी तरह मुझसे ज़्यादा मालूम है, आपसे ज़्यादा मालूम है उसने औरत में क्या डाला है, अच्छी तरह बताया उसे, पहली बात। दूसरी बात, जन्नत के बारे में बुनियादी उसूल कुरान का अपना है, वलकुम फ़ीहा मा तश्तही अनफुसुकुम वलकुम फ़ीहा मा तद्दउन, ये बात याद रखना, जन्नत के अंदर तुम्हें जो तुम्हारा दिल चाहे तुम्हें मिलेगा, और जिस चीज का ऑर्डर दोगे, तदउन कहते हैं किसी चीज की तलब करना, जो चीज तलब करोगे, जो दिल में आए मांगोगे दे दिया जाएगा। एक तो है जो पहले से तुम्हारे अंदर एक चाहत थी, ख्वाहिश थी, दुनिया में बैठे हुए तुम्हारे दिल में कोई ख्वाहिशात थी, जो होगी पूरी होगी,
कोई चीज हराम नहीं है। उसके अलावा जब जन्नत पहुंचोगे तो शायद तुम्हारी इमेजिनेशन और बड़ी हो जाए कि अब तो कुछ और चीजें भी ऑर्डर कर सकते हैं, फिर जो चाहे ऑर्डर कर लेना। यानी इंसान की के टेस्ट बदल जाते हैं ना, जन्नत में जाके टेस्ट बदल भी जाएगा, जो मांगना मांग लो कोई बात नहीं। बोला कुम फीहा मा तदाउन, ये खुली इन्विटेशन है अल्लाह की तरफ से। इसमें ये खास मर्दों के लिए नहीं है, ये खास औरतों के लिए नहीं है, तमाम अहल जन्नत के लिए, असहाबुल जन्नत के लिए। ये दूसरी बात। तीसरी बात मैं आपसे एक बताऊँ, मैंने इस बात को तकरीबन 12 साल हो गए हैं अब, मैंने टीनेज लड़के लड़कियों का एक एक्सपेरिमेंट किया था संडे स्कूल में, तकरीबन 100 लड़के और 100 लड़कियाँ, और उनसे मैं उनको हर एक को मैंने खाली कागज़ दिया, पेन दिया, और उनसे कहा अगर हलाल हराम की तमीज़ ना हो, तुम्हें जो चाहिए मिल जाए, बस लिख दो कि तुम्हें नंबर वन चीज़ क्या है, कि क्या चाहिए। तुम्हारे पास 15 सेकेंड है, एक ही लफ्ज़ लिखना है, कोई जुमला लिखने की ज़रूरत नहीं है, एक ही लफ्ज़ लिखना है, और ये लिख के कागज़ फोल्ड फॉरन कर दो, किसी को ना पता, अपना नाम ना लिखना, कुछ ना लिखना, बस फोल्ड करके आगे भेज दो। इसमें किसी को जज नहीं किया जाएगा, किसी को सज़ा नहीं मिलेगी, जो दिल में आए लिख दो, अगर कोई हलाल हराम की बात ना हो, तुम्हारे दिल में जो सबसे बड़ी ख्वाहिश है, जो तुम चाहते हो, वो लिख दो। 15 सेकंड किया, 5 सेकंड बाद लड़कों की साइड से सारे पेपर वापस आ गए। इस हाफ में उम्मत के इजमा है, कोई कन्फ्यूजन नहीं है क्या चाहिए। वो मैं आपको बताने की भी जरूरत नहीं मुझे कि क्या चाहिए था उन्हें, आपको अच्छी तरह बात समझ आती है, मुझसे अच्छी समझ आती है। मजे की बात हुई लड़कियों की साइड पे, 15 सेकंड गुजर गए तो वहां से आवाज आई, वेट कैन वी हैव मोर टाइम, मुझे थोड़ा और सोचने का, एक सेकंड सा, जस्ट वन मोर सेकंड, जस्ट दिस इज सो हार्ड, इतना मुश्किल क्यों है क्या। अब एक बच्ची बेचारी वो लिखती काटती, लिखती काटती, लिखती काटती, दूसरी का कागज अभी तक खाली, वो उसको घूर रही है, मैं क्या लिखूं। कुछ थी जिन्होंने फौरन लिख लिया, ऐसी भी थी, लेकिन कई ऐसी थी जिनको समझ, इतना मुश्किल मसला उनके लिए कि मैं मांगू तो क्या मांगू, क्या चाहिए मुझे। अल्लाह ताला ने इंसान को, मर्द को घोड़े की तरह बनाया। घोड़े पे वैसे लगाते ना ब्लाइंडर, उसको एक ही चीज नजर आती है। इसीलिए कुरान ने जब मर्द की ख्वाहिशात की लिस्ट बना दी ना, अल्लाह ताला ने मर्द की लिस्ट बना दी, زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، گلی مگ گئی ختم بات۔ مردوں کے لیے عورتوں سے چاہت، بچے، ایک خاص عمر میں اس کو بیٹے چاہیے، اس کو انویسٹمنٹ چاہیے، سیونگس چاہیے، قناطیر المقنطرة من الذهب والفضة، گولڈ سلور چاہیے، اس کو سونا چاندی چاہیے، خیل المسومہ، اس کو بڑے عالی شان گھوڑے کی ضرورت ہے۔ اب گھوڑے نہ ہو، ہارس نہ ہو تو ہارس پاور تو ہو، فراری ہو، بی ایم ڈبلیو ہو، مرسیڈیز ہو، ٹھیک طرح کی گاڑی ہو یار، الخیل المسومہ۔ والانعام، اس کے علاوہ اس کے پاس، قرآن نے تو کہہ دیا گائیں بکریاں، کہنے کا مقصد کیا ہے، انویسٹمنٹس ہوں، جاب نہیں کرنی، دکان بھی کھولنی ہے، بزنس چلانا ہے تاکہ بیٹھ کے آرام سے پیسے آتے رہیں، وہ انعام ہے۔ والحرث، اور ہر سال وہ گائے کہاں کام کرتی ہے، کھیت میں کام کرتی ہے، کھیتی اگتی ہے، کھیتی کے پیسے بنتے ہیں، ہر سال بونس آتا رہے، یہی اس کی خواہش ہے، اسی پہ وہ محنت کرتا ہے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ قرآن میں عورتوں کے لیے کوئی لسٹ نہیں بنائی، عورتوں کو نمبر ون یہ چاہیے، نمبر ٹو یہ، نمبر تھری نہ، نہیں ہے۔ اور میرے نزدیک جہاں تک مجھے سمجھ میں آیا، مجھے بہت کم سمجھ ہے اس بارے میں، کیونکہ میں اس مخلوق میں سے نہیں ہوں، لیکن میری بھی 3 بہنیں ہیں، 4 بیٹیاں ہیں، اندازہ ہو جاتا ہے انسان کو کچھ نہ کچھ۔ بچیوں میں بہت ڈائیورسٹی ہے، بچی کے ناطے بھی، کچھ بچیوں میں سپورٹس کی طرف، کچھ بچیوں میں زیور کی طرف، میک اپ کی طرف، کچھ بچیوں میں کہانیوں کی طرف۔ بچے شروع سے بہت زیادہ ڈائیورسٹی ہے بچوں میں، لڑکے تھوڑی بہت ڈفرینسز ہیں لیکن کم ہیں۔ جب بچے بچیاں ایک خاص عمر پہ پہنچتے ہیں، کچھ عورتیں ایسی ہیں جن کی سب سے بڑی خواہش ہے ماں بننا، کچھ اور ہیں جن کو مردوں سے دلچسپی ہے، ٹھیک ہے وہ بھی ہیں، کچھ اور ہیں جن کو کسی چیز سے بس کام سے دلچسپی ہے، آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گیٹ میریڈ، میں نے نہیں شادی کرنی، مجھے نہیں ضرورت اس چیز کی، بالکل نہیں چاہیے مجھے۔ عورتوں کے ہاں ایک موٹیویشن نہیں ہے،
और मैं तो कहता हूँ एक औरत की अपनी ज़िंदगी में चेंज होती रहती है बात। शायद शादी से पहले उसकी सबसे बड़ी ख्वाहिश थी कि मैं इससे शादी कर लूँ, शादी के बाद बच्चा हुआ, वो मर्द जो है वो इन्विजिबल हो गया, बच्चा मर्द नज़र ही नहीं आता, उसे बच्चा ही नज़र आता है। मर्द कहेगा भी कहीं डिनर करने चलते, नहीं बेबी ज़रा। तो ये अल्लाह ताला ने, अल्लाह ताला की रहमत है, मैं ये कहना चाह रहा हूँ जहाँ तक मेरी बात मुझे समझ में आई है। आपका मेरी बात से इत्तेफाक करना लाजमी नहीं है, ये मेरा अपना इस्तेमाल है, मेरा अपना एनालिसिस है। जहाँ तक मुझे समझ में आई है, मर्दों की ख्वाहिशात आम तौर पर एक ही लिस्ट है, उसमें कोई ख़ास वेरिएशन नहीं है। औरतों का मामला बहुत ज़्यादा इससे मज़ीद कॉम्प्लेक्स है। अगर अल्लाह ताला ने लिस्ट दी होती, कुछ औरतों के लिए अप्लाई होती, कुछ औरतें कहती इससे तो मेरा कोई फ़ायदा नहीं। अल्लाह ताला ने जिक्र ही नहीं किया कि औरतों को क्या मिलना है ख़ास जन्नत में। लेकिन इसका भी एक फिर औरतों को, हमारी बहनों को, माओ को एहसास होता है कि शायद कुरान ने हमसे कुछ ज़्यादती की, हमारे बारे में कुछ कहा ही नहीं। मैं आपको एक बात बताता हूँ, एक मिसाल देता हूँ कुरान से। कुरान में कई दफ़ा अमाल की जज़ा का जिक्र है कि आपको अच्छी नेकी करेंगे तो उसकी क्या जज़ा होगी। कुछ अमाल ऐसे हैं, आपको महल मिलेंगे, गुरफ़न तजरी मिन तहतिहा अलअन्हार, कभी नहरें मिलेंगी, कभी बाग मिलेंगे, इस तरह की बातें की जाती है ना। एक ख़ास मकाम पर अल्लाह ताला ने माफ़ करने की का एवज़ दिया है, यानी माफ़ करने का क्या आपको सवाब मिलेगा जन्नत में, उसका क्या मुआवजा है, उसके बारे में कहा है फ़मन अफा व असलहा, जिसने माफ़ कर दिया मोहब्बत के साथ और बाद में सुलह भी कर ली। सुलह एक तो है ना, माफ़ करना फिर दूर रहना, एक है माफ़ करना और सुलह भी कर लेना। अगर किसी ने माफ़ किया और सुलह भी कर ली तो उसको क्या मिलेगा जन्नत में, फरमाया है फ़अजरुहु अलल्लाह, उसका अजर तो अल्लाह के ज़िम्मे है। ये नहीं कहा उसका अजर बाग होंगे, उसका अजर महल होगा, उसका अजर नहरें होंगी, उसका अजर फल होंगे या अल्लाह ताला की सोहबत होगी, क्या क्या कुछ कह सकते थे। अल्लाह ताला का कलाम है, इससे बेहतर कलाम आपको नहीं मिलेगा। उस तमाम ऑप्शंस में से अल्लाह ताला ने क्या चुना, फ़अजरुहु अलल्लाह, उसका अजर तो मेरे ज़िम्मे समझो, इसका तो मैं ख़ास ख्याल रखूँगा। यानी इतना अजीम अजर इसका कि कुरान के अल्फाज भी उस पर नहीं उतर सकते। बस यही कहा जा सकता है कि अल्लाह ही देगा, अल्लाह खुद कह रहा है बस तुम इंतज़ार करो, देखना मैं तुम्हारे करता क्या हूँ, तुम्हारे तो मज़े हो गए, तुम्हारे लिए सरप्राइज़ है। मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, जब औरत को उसकी जज़ा का ख़ास जिक्र नहीं किया, फ़अजरुहा अलल्लाह, उसका अजर तो अल्लाह के यहाँ है। अल्लाह ने उसको एक मिस्ट्री बनाया है, जिसको अल्लाह ताला से लॉ है, जिसको अल्लाह ताला से मोहब्बत है, उसको तो इस बारे में और खुश होना चाहिए कि क्या देगा खुदा, क्या देगा। एंड आई फाइंड नो वन थिंग, गर्ल्स लव सरप्राइजेस, यू नो, फ़अजरुहु अलल्लाह। फिर यहाँ पर इस आयत में आपको बार बार आएगा कि मर्दों को खूबसूरत बीवियाँ मिलेंगी, उनकी अजवाज होंगी, मकसूरातुन फिल खियाम, कि वो खैमे में अपने आप को रखेंगी अपने शौहर के इंतज़ार में, और फिर कासिरातुत तर्फ, अपनी नज़रें नीचे किया करेंगी। वो नज़रें नीचे करने का पता है क्या बात की जा रही है, जब आदमी की शादी होती है ना और पहली दफ़ा अपनी बीवी को देखता है, घूंघट उठा के देखता है, बीवी आंखों में आंखें डालती है कि नहीं डालती, उसकी नज़रें नीचे होती हैं, शर्मारी होती हैं जी। वो लम्हा 10 साल गुजर जाए ना शादी के, 15 साल गुजर जाए, वो वापस नहीं आता, वो गया। लेकिन अंदाज़ा करें जन्नत की शादी और दुनिया की शादी में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, लिटरली ज़मीन आसमान का फ़र्क है। जन्नत की शादी ऐसी है कि हर बार जब मिलेगा तो वैसी ही मुलाकात होगी जैसी पहली दफ़ा थी, हर बार, वो कभी बासी होती ही नहीं, वो रिश्ता कभी पुराना होता ही नहीं। ये जन्नत की एक ख़ास खसूसियत है, कासिरातुत तर्फ। तो इसीलिए इसका ज़िक्र कुरान में है कि मर्दों की एक बहुत ख़ास ख्वाहिश होती है, एक ख़ास खुशी होती है उनकी, और उसका जिक्र कर दिया अल्लाह ताला ने, खुला कर दिया, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें खुद ही बता दिया कि मर्दों की ज़हनियत ही ऐसी है, उनको बनाया ही इस तरह है, उनकी खलकत ही ऐसी है, तो इसलिए वो बात की गई है। इसमें हम जिस तरह मर्द को औरत के साथ रिलेट करना बहुत मुश्किल है, औरत को मर्द के साथ रिलेट करना भी बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। इसमें सिर्फ ईमान की बात की जा सकती है, वो क्या है, अल्लाह ताला किसी को मायूस नहीं करेगा, अल्लाह ताला ने किसी को कम नहीं देना,
ये बात हमारे दिल में अंदर तक ठुक जानी चाहिए कि अल्लाह ताला ने कभी किसी को जब कहा है ना, खासकर अजर के बारे में, देखें किसी और मामले में कुछ फ़र्क व तफावत है, औरत के लिए कुछ ख़ास अहकाम हैं, मर्द के लिए कुछ ख़ास अहकाम है, लेकिन जब अजर की बात आती है ना, ला उदीउ अजर, यू नो, अजर आमिल मिनकुम मिन अमल आमिल मिनकुम मिन ज़करिन औ उन्था, तुम में से किसी अमल करने वाले का मैं कभी कोई अमल जाया होने ही नहीं दूंगा, औरत हो या मर्द हो। यह खास कहकर यह इस बात की तरफ जमानत दे दी कि औरतों मर्दों कभी इस बात की फिक्र ना करना कि तुम्हें कोई कम मिलेगा, जब तुम्हें को मायूसी होगी कि अच्छा बस यही है और कुछ नहीं है, ना ना ना, ऐसा नहीं होने वाला। अल्लाह ताला हम सबको अजीम जजा देगा। यहां पर अजवाज की बात की जा रही है, वो और उनकी बीवियां, वो उनके उनके स्पाउस, उनके उनके साथी छाव में बैठे होंगे तकियों पर, अलल अराइकी टेक लगाए हुए, सोफों में बैठे होंगे टेक लगाए हुए। बारकल्लाहु ली वलकुम फिल कुरान अल हकीम व नफअनी व इयाकुम बिल आयाति व ज़िक्र अल हकीम। अर रहमान अल्लमा अल कुरान, अर रहमान अल्लमा अल कुरान। الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد ایک مرتبہ پھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب الرحيم، ان کے لیے ہر طرح کے پھل ہوں گے۔ فاكهة، اور فاكهة کی نکرہ جو یہاں استعمال ہوئی ہے نا، اس کا ایک ترجمہ یہ بھی ہو سکتا ہے ان کے لیے کوئی پھل ہوگا۔ اب کوئی پھل سے مراد سوال پیدا ہوتا ہے کون سا پھل، اور یہ جان بوجھ کے اللہ تعالیٰ نے کیا، ابھی نہیں بتا رہا، اب نہیں بتانا تمہیں، اب انتظار کرو، سوچتے رہو کون سا پھل، لیکن ایسا پھل جس سے تمہیں مسکراہٹ ضرور آئے گی۔ لہم فیہا فاکہتن ولہم ما یدعون، اور پھر ان کے لیے کیا ہوگا، اور خاص ان کے لیے جو وہ مانگیں گے، جس چیز کا مطالبہ کریں گے، جس چیز کا آرڈر دیں گے، وہ ان کے لیے آ جائے گی۔ مجھے بڑی خوشی ہوئی تھی جب میں یاد کر رہا تھا، حفظ کر رہا تھا کچھ حصہ قرآن کا، ولحم طیر مما یشتہون، اور خاص کر کھانے میں اللہ تعالیٰ پھلوں کا بہت ذکر کرتے ہیں، مجھے پھلوں کا اتنا شوق نہیں ہے، اب بار بار قرآن میں پھلوں کا ذکر ہو رہا ہے، کھجوریں تو ہیں لیکن کھجوریں مجھے تو اچھی تو لگتی ہیں، اتنی بھی اچھی نہیں لگتی، اسٹرابیریز تو ہیں نہیں قرآن میں، تو مجھے کچھ موٹیویشن چاہیے۔ اب میں یاد کر رہا ہوں تو آیت آتی ہے ولحم طیر مما یشتہون، پرندوں کا گوشت جس کی تمہیں بڑی چاہت ہے۔ میں نے کہا چلو چکن کا انتظام تو ہو گیا، ایک ایک چیز کا بار کہیں کہیں جا کر کہیں نہ کہیں ذکر ہو جاتا ہے، وَلَحْمِ طَيْرٍ مِمَّا يَشْتَهُونَ۔ لیکن اس کے علاوہ بھی، کھانے کے علاوہ بھی، گھر کی بات، کسی اور چیز کی بات، وہ جنت کے بارے میں جو جن امیدوں کا ذکر کیا گیا ہے، فرض کریں ایک بچے نے مجھ سے آ کے پوچھا تھا ایکچولی کہ اگر میری فیملی اوپر والی جنت میں پہنچ گئی کسی ساتویں درجے کی اور میں نیچے والے میں ہوا تو میرا کیا ہوگا، اس کا بھی ذکر ہے قرآن میں۔ اور بات کیا کی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے جو لوگ نچلے درجے کی جنت میں ہوں گے نا، اگر آپ کے کوئی رشتہ دار اوپر ہے، آپ سب کو پرمانینٹلی اپ گریڈ کر دیا جائے گا، ان کو نیچے نہیں لایا جائے گا، آپ سب کو اوپر لے جایا جائے گا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے، اس بات کو اچھی طرح سمجھ لیں، یہ جنت کے اندر ہی ہوتا ہے، یہ نہیں ہوتا کہ کوئی جنت میں ہے کوئی رشتہ دار جہنم میں ہے تو اس کو اپ گریڈ کر دیں، وہاں سے اپ گریڈ نہیں ہونی، یہ جنت کے اندر ہی اپ گریڈ کا معاملہ چل رہا ہے، سمجھ رہے ہیں؟ تو یہ ہے لہم فیہا فاکہۃ ولہم ما یدعون۔ پھر اب تم کیا مانگ لو گے اس کے بعد، کہ سب سے زیادہ عظیم خوشی کیا ہوگی اس دن، سلام قولا من رب الرحیم، سلام ایک ایسا لفظ، اور قولا جو نصب یہاں پر آیا نا، اس کو عربی میں کہا جاتا ہے للتعجب، النصب علی التعجب، یعنی ایسا عظیم لفظ، قولا تو ہم پڑھ دیتے ہیں ایک قول، لیکن اس کا منصوب ہونا یہاں خاص ہے، علی الاہتمام، النصب علی الاہتمام، تو قولا من رب الرحیم، ایسا قول، سلام ایسا قول جو ایک بہت رحمت محبت کرنے والے رب کی طرف سے آ رہا ہوگا، آپ کو اللہ تعالیٰ خود سلام کہیں گے، سلام قولا من رب الرحیم۔ یہ ملاقات جو ہماری اللہ تعالیٰ سے ہونی ہے نا، یہ دو طرح کی ہیں، ایک لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ سے ملنا چاہتے ہیں، ان سے التجا کرنا چاہتے ہیں یوم القیامت میں، قیامت کے دن، لیکن ان کو موقع نہیں دیا جاتا، لا ينظر الیہم یوم القیامت ولا یزکیہم، نہ ان کی طرف خدا دیکھے گا نہ ان کو پاک کرے گا، کچھ لوگوں کی طرف اللہ دیکھنے سے بھی انکار کر دیتے ہیں۔
दूसरी तरफ वजूह यौम इज़्न नाज़िरा इला रब्बिहा नाज़िरा, कुछ शक्लें ऐसी होंगी जो रोशनी से भरी होंगी क्योंकि वो रब की तरफ देख रही होंगी, रब को ताक रही होंगी, गौर से घूर रही होंगी अल्लाह ताला की तरफ। अल्लाह ताला कुछ लोगों, कुछ अहले ईमान को अपने देखने का मौका मिलेगा, इसीलिए हमारी शक्लें नूर से भरी होंगी अल्लाह ताला के नूर से। वजूह यौम इज़्न नाज़िरा इला रब्बिहा नाज़िरा। फिर दूसरी तरफ जो बात की गई है इस मुलाकात के बारे में, सलामुन कौलम मिन रब्बिर रहीम, वो ये है कि हमें जब अल्लाह ताला से मुलाकात ये होगी, जब हम अल्लाह ताला से यू नो इस कंपनी में बैठे होंगे, वहाँ पर कहा है इला रब्बिकल मुंतहा व अन्ना इला रब्बिकल मुंतहा व अन्नहु हुवा अद्हका व अबका, आखिरी इंतहा तुम्हारी, तुम्हारा आखिरी गोल तो रब ही है। आई मीन जन्नत से भी आगे सबसे अजीम नेमत क्या होगी? अल्लाह ताला से खुद मुलाकात। उस मुलाकात के बाद फौरन के अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, वह अन्नहु हुआ अद्हका व अबका, और वही है जो हंसाता है और वही है जो रुलाता है। सलामुन कौलम मिन रब्बिर रहीम, वम्ताज़ुल यौम, और अब अपने आप को अलग कर लो अय्युहल मुजरिमून, मुजरिमों अपने आप को आज अलग कर लो। ये अब दोबारा जन्नत से निकल कर दोबारा क़यामत के दिन का सीन दोबारा लाया जा रहा है, और यहाँ अब कहा जा रहा है कि तमाम मुजरिम लोग जिन्होंने रसूलों के खिलाफ यू नो जुर्म किए, जिन्होंने मुसलमानों के खिलाफ जुर्म किए, जिसने इंसानियत के खिलाफ जुर्म किए, उन सबको अलग कर दिया जाए। मुमताज़ुल यौम, अपने आप को अलग कर लो अय्युहल मुजरिमून। अलम आहद इलैकुम या बनी आदम अल्ला तअबुदुश शैतान, क्या तुमसे वादा नहीं लिया था मैंने आदम की औलाद, तमाम आदम की औलाद अल्लाह ताला के सामने उनसे बात की जा रही है, क्या मैंने तुमसे वादा नहीं लिया था आदम की औलाद, अल्ला तअबुदुश शैतान, कि तुम शैतान की इबादत नहीं करोगे। शैतान की इबादत तो बहुत कम लोग करते हैं, लिटरली डेविल वर्शिप बहुत कम लोग करते हैं। लोग पैसे की इबादत करते हैं, लोग झूठे खुदाओं की इबादत करते हैं, लोग कभी कभार अंबिया की इबादत करते हैं, वो बात समझ में आती है। कुरान ने पूरी बनी आदम को खड़ा करके सवाल ये पूछा, तुमने शैतान की इबादत क्यों की, तुमसे वादा नहीं लिया था कि तुम शैतान की इबादत नहीं करोगे। अब समझ में आई बात कि शैतान के वसवसे सुन के गलत इबादत करना असल में शैतान ही की इबादत करना है। शैतान के वसवसे से कोई भी अल्लाह के दीन से हट जाए वो शैतान ही की इबादत कर रहा है। इन्नहु लकुम अदुव मुबीन, वो तो तुम्हारे लिए खुला दुश्मन है। उसने तो अपनी दुश्मनी का ऐलान भी किया है, ये भी नहीं कि आके कहे कि मैं तुम्हारा दोस्त हूं, उसने तो पहले खुला सब फरिश्तों के सामने अल्लाह के सामने कह दिया था मैं सामने से हमला करूंगा, पीछे से हमला करूंगा, सीधे रास्ते से आऊंगा, दाएं और बाएं दोनों तरफ से आऊंगा, हर तरफ से हमला करूंगा, और तुम और मैं इस बात को साबित करूंगा, वला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन, इनकी अक्सरियत शुक्र करने वाली नहीं होगी, मैं दिखा के रहूंगा। उसने तो अपनी अदावत का, अपनी दुश्मनी का खुला ऐलान किया था। अल्लाह ताला यही कह रहे हैं, क्या उसने खुला ऐलान नहीं किया था? ला तख्तसिमू लदैया वक़द क़दमतु इलैकुम बिलवाईद, अब ये अल्फाज मेरे सामने नहीं बदले जा सकेंगे, तुम्हारे अल्फाज से कुछ नहीं बदलेगा अब। वमा अना बिज़ल्लामिन लिलअबीद, और मैं थोड़ी हूं जो अपने बंदों के साथ जुल्म करता हूं। यौम नक़ूलु लिजहन्नम हल इम्तला'ती व तक़ूलु हल मिन मज़ीद, उस दिन जब हम जहन्नम से कहेंगे भर गई तू, और जहन्नम जवाब देगी और कुछ है, जहन्नम ये जवाब देगी, ये वही जहन्नम है जिसमें और जगह पर इतने ठुसे हुए हैं लोग कि जगह नहीं बन रही, पिछली नस्ल के लोग भरे हुए हैं, ऐसे घुसे हुए हैं कि जगह नहीं बन रही, ऊपर से एक अगली नस्ल गुबरा नस्ल अंदर ठूसी जा रही है, नीचे से कहते हैं ला मरहबन बिहिम, इनके लिए कोई जगह नहीं है। रहब कहते हैं अरबी में जगह को, वसत को, अरबी में जब को आपको वेलकम कहता ना मरहबन मरहबन, रहब से आता है, रहब कहते हैं जगह को, कहने का मकसद यह हमारे घर में आपके लिए बहुत जगह है, आइए आइए, इसलिए कहते हैं मरहबन। उस दिन कहेंगे इनके लिए कोई जगह नहीं है, इनको क्या गुजारे यहां पर, ला मरहबन बिहिम, और ऊपर से वो कहेंगे हम तुम पर लानत भेजते हैं, तुम हम पर लानत भेजो, हम तुम पर लानत भेजते हैं। ये सीन है जहन्नम का, ये सब शैतान का करना। इन्नहु लकुम अदुव मुबीन व अनेबुदूनी हादा सिरातुम मुस्तकीम, बस मेरी इबादत करो, यही सीधा रास्ता है। यहाँ पर एक बारीक चीज़ जो आपके आपके शायद जहन में ना आई हो पहले, कुरान में अल्लाह ताला अपने लिए हम का लफ्ज़ भी इस्तेमाल करते हैं और मैं का लफ्ज़ भी इस्तेमाल करते हैं, आपको इस बात का अंदाज़ा होगा। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, इन्ना आतैनाकल कौसर, हमने कौसर अता की है आपको, हम का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, हम जमा होती है, कभी कभार अना का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, मैं। इनमें फ़र्क क्या है? अभी लंबी बहस के बजाय सिर्फ अना के बारे में बात कर दूं। जब आप अना का लफ्ज़ देखेंगे कुरान में, मैं का लफ्ज़ अल्लाह ताला के लिए,
उसमें सिर्फ दो बातें जाहिर होती हैं, या अल्लाह ताला की शदीद मोहब्बत या अल्लाह ताला का शदीद गुस्सा। इन दो के अलावा आना नहीं आता। देखें, आपके अगर पहाड़ जितने गुनाह हों और उन पहाड़ जितने गुनाह को अल्लाह बदल के पहाड़ जितनी अच्छाइयां बना दे, ये आम रहमत है या खास रहमत है? ये खास है ना। एक तो है कि इस पहाड़ को मिटा दिया, वो और बात है, पहाड़ को, बुराई के पहाड़ को अच्छाई का पहाड़ बना दिया, इसे इसे तौबा कहते हैं। फउलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यातिहिम हसनात, जिन लोगों ने तौबा की उनकी बुराइयां मैं अच्छाइयों में बदल दूंगा। ये कुरान का वादा है तौबा करने वाले के लिए, ये आम नहीं है। इसलिए तौबा जब आती है ना, तो ये नहीं कहते हम तौबा कबूल करते हैं, हमेशा कहते हैं मैं तौबा कबूल करता हूं, मैं कबूल करता हूं। मैं का लफ्ज बार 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 आएगा। गुस्से की मिसाल मैं आपको देता हूं, ईसा अलैहिस्सलाम के, ईसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के आखिरी नबी है ना, और आपको बनी इसराइल के बारे में पता होगा, कुल्लमा हलका नबीयुन खलफा नबीयुन, हर नस्ल में नबी आता रहा है। उन कितने मुजरे देख चुके वो लोग, कितने मुजरे नहीं देखे। अब उनके मानने वाले जो थोड़े बहुत थे, उन्होंने कहा आप अपने रब से दुआ कीजिए कि हमें आसमान से कुछ खाना भेज दें। उन्होंने कहा खौफ करो खुदा का, तुम उसी कौम में से हो जिसने क्या कुछ नहीं मांगा, तुम्हारे लिए चश्मे फूटे हैं पत्थर में से, तुम्हारे लिए बादल तुम्हारे पीछे पीछे आए हैं, अब तुम ये मांग रहे हो, कितने मौजदों के बाद तुम और मौजदे मांग रहे हो, तुम्हें खौफ नहीं है खुदा का? उन्होंने कहा नहीं, ये हमारे दिल की तसल्ली के लिए। फिर अल्लाह ताला ने क्या कहा जवाब में, इन्नी मुंजिलु अलैकुम, मैं भेज रहा हूं, मैं भेज रहा हूं, मैं का लफ्ज है ना, क्या मतलब है, या तो गुस्सा या रहमत, अभी पता चल जाएगा किस कौन सा है। अगर इसके बाद तुम में से किसी ने कुफर की मजाल की, फइन्नी, बेशक फिर मैं, उअज्जिबुहु, मैं ही उसे अजाब दूंगा, ला उअज्जिबुहु, ऐसा अजाब जो मैंने कभी किसी को नहीं दिया, फिल आलमीन, पूरी कौमों में, पूरी तारीख में, कभी मैंने कभी किसी को इतना अजाब नहीं दिया जितना मैं इस शख्स को दूंगा, मैं। यहां कहा है मैंने वादा नहीं लिया था आदम की औलाद शैतान की इबादत मत करना, मैंने नहीं कहा था तुमसे मेरी इबादत करो, ये सीधा रास्ता है। जब ये यहां मैं का लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है, किस बात की तरफ इशारा है, शदीद गुस्सा अल्लाह ताला का। अल्लाह ताला हमें अपने गुस्से से बचाए। बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरान अल हकीम व नफअनी व इयाकुम बिल आयत व ज़िक्र अल हकीम। अर रहमान अल्लमा अल कुरान।